Today we are going to start a very different chapter, because why I say different, because it is related to history. Indigo, written by Louis Fischer. The chapter is related to history, a part of Satyagraha movement which Gandhiji had initiated in Champaran. Exactly वहां क्या हुआ था, the chapter is all about that. Now, you might all be pondering कि history का chapter हम English में क्यों पढ़ रहे हैं. Why we are reading this chapter in English? Because it's not related to our history. हम तो history नहीं पढ़ रहे हैं. तो the answer is, the relation is not about the historic events. It is about how Gandhiji had taken the initiative. The role of a good leader, which as a literature you should understand. And third, the way someone writes about others. Like ye jo chapter hai, it is written by Louis Fischer. And Louis Fischer jo hai, he was a very good friend of Gandhiji. Agar aapne is chapter ko padha ho ya fir aap padhoge, to you will find there he has not used the word Gandhiji. The entire chapter he has written Gandhi, and the reason is it is written by one of his friend, and this is a personal recount that Gandhiji had given to this person. उन्होंने अपना ये जो personal experience था वो बताया था. So we here learn about Gandhiji's ability, leadership, his way of approach. It is not about how we deal with the problem, it is all about how we go to the deep root of the problem. Problem ko hum kaise deal karte hain, that is one portion. Lekin jab hum Gandhi ji ka style, matlab aapke paper mein question aata hai, it is Gandhi ji style of. तो उनका जो स्टाइल था वो ये था कि ही वुड नॉट गो टू द प्रॉब्लम, ही वुड गो टू द रूट ऑफ द प्रॉब्लम टू फाइंड द आंसर्स ऑफ हिज क्वेश्चन. एज पर द चैप्टर ही वॉज इंटेलिजेंट, ही वॉज परसेप्टिव. परसेप्टिव मतलब दूसरों की जो प्रॉब्लम्स है उनको ही वॉज एबल टू परसीव, समझ सकते थे वो. ही हैड द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीडरशिप. ये पेपर में जो क्वेश्चन आया था एक बार वो यही था कि आज टुडे इंडिया रिक्वायर्स लीडर्स लाइक गांधी जी. ये आया था आई थिंक 2013 या 14 में, दैट इंडिया रिक्वायर्स लीडर्स हु नीड टू बी लाइक गांधी जी, जिन्होंने सिर्फ प्रॉब्लम को. अभी होता क्या है, इफ आई से दैट दिस इज अ प्रॉब्लम, मोस्ट ऑफ द टाइम द आंसर इज अच्छा चलो इसको छोड़ो, अब ये करके छोड़ दो. वी डोंट वॉन्ट टू गो टू द डीप ऑफ द प्रॉब्लम, वी डोंट वॉन्ट टू गो फॉर द रूट कॉज, वी जस्ट वॉन्ट टू गेट रिड ऑफ द प्रॉब्लम. हम उस प्रॉब्लम से पीछा छुड़ाना चाहते हैं. अच्छा ना अब हो गया ना, अब इसको छोड़ दो, अब नेक्स्ट करो. बट गांधी स्टाइल, आपके ये पेपर का क्वेश्चन है, नॉट माई मदर वर्ड्स. Gandhi's style of leadership was different. He went into the root of the problem and then tried that wo problem dobara crop up na ho. Moreover, he was self-reliant. Wo khud par bharosa karna pasand karte the rather than taking the help of any prop. So that is the basic idea of this chapter, Indigo. Today we are going to go with the summary of the chapter, which would definitely help you all of one. Now this chapter aapko kya learn karna hai, means as a class 12 student what should you learn? You need to learn the chronology of events that took place in this chapter.
बिकॉज इफ यू आर लर्निंग द क्रोनोलॉजी यू विल बी लर्निंग द एंटायर चैप्टर. आपको कुछ भी समझने की जरूरत नहीं है. इस चैप्टर से आपके जो है 2 मार्कर क्वेश्चन एंड डायरेक्ट लंबा क्वेश्चन यानी कि वॉट एवर 4 और 5 मार्क्स जो भी रहता है वो आता. मतलब जब इसमें 10 मार्कर क्वेश्चन होता था, एक टाइम था जब 10 मार्क्स का क्वेश्चन होता था, उस वक्त में इस चैप्टर से 10 मार्क का क्वेश्चन ही आया है, 8 मार्क्स का क्वेश्चन भी आया है. So, if you remember the chronology of events, what happened, when it happened, then you will be able to learn the chapter easily. The chapter starts with a person called Raj Kumar Shukla. Now, this person Raj Kumar Shukla, jo hai, he was said to be very, matlab ki wo bahut adamant bolte hain. He was, मतलब कि गांधी जी जो है वो कहते हैं कि his tenacity जो है it admired, it affected गांधी जी. मतलब वो अपने धुन के पक्के थे. He was called a resolute. मतलब अगर आपका जो है राजकुमार शुक्ला से related question आएगा तो वो है कि why he was called a resolute. तो the chapter starts कि गांधी जी बताते हैं this was the time of the national movement and Gandhiji used to move from one place to another for the Congress session. And during one of the session, he was told that a man called Raj Kumar Shukla from Bihar wanted to meet Gandhiji. Now Gandhiji, keeping in mind his busy schedule, अपने बिजी स्केड्यूल को रखते हुए उन्होंने राजकुमार शुक्ला को मना कर दिया टू मीट. बट राजकुमार शुक्ला पेस्टर्ड हिम एवरीवेयर. गांधी जी को वो हर जगह पर उनके पीछे पीछे जाते. इनफैक्ट जब गांधी जी मीटिंग लेते तो वो देखते कि राजकुमार शुक्ला जी सबसे आगे बैठे हैं. एंड दिस वॉज वाई ही वॉज कॉल्ड अ रेजोल्यूट. रेजोल्यूट मतलब अपने धुन का पक्का. सब बहुत बार आया ये क्वेश्चन कि व्हाई वाज राज, आपकी बुक में भी है ये, व्हाई इज राजकुमार शुक्ला रेफर्ड एज रेजोल्यूट. तो दिस इज बिकॉज ही डिड नॉट लीव गांधी जी जस्ट बिकॉज गांधी जी ने मना कर दिया था. वो तब तक नहीं माने जब तक गांधी जी नहीं मान गए उनसे मिलने के लिए. सो नाउ गांधी जी अग्री टू मीट दिस मैन Who narrated the story of Champaran. उन्होंने जो है चंपारण की कहानी उनको बताई. That in Champaran, जो main problem थी वहां पे, वो ये था that there were sharecroppers. Now who is a sharecropper? एक ही बार आया था पेपर में. Means in many of the areas in the rural, जो आपके रिच लैंडलॉर्ड्स होते हैं वो अपने लैंड को दे गिव ऑन रेंट टू द पीजेंट्स एंड इंस्टेड ऑफ द रेंट दे वुड बी शेयरिंग द क्रॉप्स. कुछ अपने पास ऐसा रेंट रख लेंगे और कुछ वो लोग उनको दे देंगे फॉर देयर ओन सर्वाइवल. एंड दिस शेयर क्रॉपिंग जो है इट वॉज डन ऑन अ लॉन्ग टर्म बेसिस between the English landlords and the Indian peasants. ये जो English landlords थे और Indian peasants थे, ये लोग मिलकर ये sharecropping करते थे and they did the sharecropping of indigo. Indigo यानी कि नील, जो हम कपड़ों पे लगाते हैं नील. And to enter into this sharecropping, the peasants were supposed to pay some amount. They had to pay some amount. Unko is contract mein enter karne ke liye, to enter into the sharecropping, they had to pay some money. Up, the British had come to know that indigo jo hai, that could be developed artificially in the laboratories. Unko pata laga ki it could be डन. तो उन्होंने क्या किया, विदाउट एनी नोटिस दे विथड्रू दिस एग्रीमेंट. उन्होंने जो है इस एग्रीमेंट से अपने आप को पीछा छुड़ा लिया. बट
बट उन्होंने एग्रीमेंट से ये पीछा छुड़ाया कि दे वुड नॉट बी शेयरिंग द लैंड, लेकिन जो शेयर क्रॉपर्स थे, इन जो इंडियन पीजेंट्स थे, दे वर नॉट फ्रीड, उनको फ्री नहीं किया, एंड दे वर आस्क्ड, ये जो पीजेंट्स थे उनको बोला गया टू अगेन डिपॉजिट मनी टू गेट देम फ्री, अपने आप को अगर वो आजाद करना चाहते हैं तो दे हैव टू डिपॉजिट द मनी टू, मतलब एंट्री एग्रीमेंट करने के लिए भी मनी, निकलने के लिए भी. द पीजेंट्स इन चंपारण वर वेरी पुअर. सम पीजेंट्स हैड गिवन द मनी, दे हैड गॉट देमसेल्व्स फ्री, बट नॉट एवरीवन. एंड ये जो आपका एग्रीमेंट था, दिस वॉज रिप्रेसिव एंड वेरी वेरी, मतलब कि बहुत ही ज्यादा उनके लिए ऑप्रेसिव था. एंड दैट इज वाई समवन हैड टोल्ड राजकुमार शुक्ला, किसी ने राजकुमार शुक्ला जी को कहा था, इफ यू गो टू गांधी जी ही विल सॉल्व द प्रॉब्लम. नाउ नोबडी उस वक्त में, मतलब जब ये 1916 की बात है, तो उस वक्त में नोबडी न्यू हु इज गांधी. ये वो टाइम नहीं था जैसे आज, तो हमें पता गांधी मतलब कि हमारा, मतलब कि फॉर अस गांधी जी इज अ वन हु हैड फॉट फॉर द नेशनल मूवमेंट एंड ऑल अदर थिंग्स. बट एट दैट मोमेंट इन 1916 व्हेन ही हैड रिटर्न फ्रॉम साउथ अफ्रीका, द पीरियड व्हेन ही हैड फॉट फॉर द ब्लैक्स, इंडियन ब्लैक्स इन साउथ अफ्रीका, उस वक्त गांधी जी वॉज नॉट अ नोन फिगर. एंड दैट इज वाई जब इनको बताया गया कि यू गो एंड मीट गांधी जी, तो नोबडी न्यू. तो राजकुमार शुक्ला जो है, ही नरेटेड ऑल दीज ऑप्रेसिव मेशर्स टेकन बाय द ब्रिटिश टू सप्रेस द इंडियंस. नाउ आफ्टर हियरिंग द स्टोरी, गांधी जी प्रॉमिस्ड टू कम टू चंपारण एंड सॉल्व द प्रॉब्लम. उन्होंने तो सोचा कि थोड़ा बहुत कुछ होगा, तो उन्होंने कहा ठीक है. तो ही वॉज हैविंग अ सेशन एट कैलकटा, उनका जो है कैलकटा में एक सेशन था. तो उन्होंने कहा कि वेन आई वुड कम टू कलकत्ता, तो उस वक्त में आई कम टू मुजफ्फरपुर, वहाँ पे पास में मैं मुजफ्फरपुर आऊँगा, एंड फ्रॉम देयर वी यू कैन कम एंड टेक मी टू चंपारण. ऑन द गिवन डेट एंड डे, जिस दिन उनको बताया गया था कि गांधी जी आ रहे हैं, राजकुमार शुक्ला जो है, ही वेंट टू रिसीव गांधी जी एट द स्टेशन. वो गए टू द स्टेशन. नाउ गांधी जी वॉज देयर. राजकुमार शुक्ला वॉज अ पीजेंट, ही वॉज अ पुअर पीजेंट, सो ही कुड नॉट टेक गांधी जी टू हिज ओन हाउस. Therefore, he took him to Rajendra Prasad's house. ये जो राजेंद्र प्रसाद थे, उस वक्त he had not joined INC. उन्होंने उस वक्त पे इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं ज्वाइन किया था. He was a practicing lawyer. उस वक्त वो एक लॉयर थे. ये तो बाद में ही ज्वाइन INC एंड ही बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, बट एट दैट टाइम व्हेन दिस इवेंट टुक प्लेस, उस वक्त में ही वाज नॉट विद INC. जब वो राजकुमार शुक्ला के गए घर गए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगेन दिस इज वन इंपॉर्टेंट वन, यहां पर आपका जो है दिस वन इज इंपॉर्टेंट पेपर के अंदर, देन आपका ये वाला इंपॉर्टेंट है. तो राजकुमार, सॉरी राजेंद्र प्रसाद जो थे, ही वॉज नॉट एट होम. जब ये गए वहां पर, तो ही वॉज नॉट एट होम. देयरफॉर जो वहां पे सर्वेंट्स थे, देवर देयर, द सर्वेंट्स वर अप्रहेंसिव. जब उन्होंने राजकुमार शुक्ला के साथ गांधी जी को देखा, तो उनको लगा गांधी जी इज ऑल्सो अ पीजेंट. उनको लगा कि गांधी वॉज ऑल्सो अ पीजेंट. तो उन्होंने जो है, यही पेपर में क्वेश्चन आया था और दिस इज देयर इन योर बुक ऑल्सो, उनको लगा दैट ही इज ऑल्सो अ पीजेंट, सो दे अलाउड गांधी जी
ऑन द ग्राउंड मतलब ग्राउंड नहीं, इस शर्त पर दैट ही विल नॉट बी ड्रॉइंग द वॉटर फ्रॉम द वेल, वो जो है कुएं से पानी नहीं निकालेंगे, क्योंकि उनको लगा था गांधी वॉज एन अनटचेबल एंड अगर वो कुएं से पानी निकालेंगे तो जो कुएं का पानी है वो पल्यूट हो जाएगा. सो गांधी जी हैड एन एनकाउंटर विथ अनटचेबिलिटी. दे अलाउड हिम टू स्टे ओनली इफ ही डज नॉट यूज द वेल वॉटर. नाउ दिस वॉज वॉट वी कॉल एनकाउंटर विथ अनटचेबिलिटी. उनको पहली बार पता लगा कि अनटचेबिलिटी कितना ज्यादा प्रैक्टिस में रहता है इन इंडिया. दिस वॉज हिज एनकाउंटर. देयर ही स्टेड, गांधी जी वहां रुके. देन ही टुक ऑल द डिटेल्स एंड फ्रॉम देयर ही वेंट टू द मेन एरिया चंपारण, जो आपका मोतिहारी डिस्ट्रिक्ट है. चंपारण डिस्ट्रिक्ट के अंदर मोतिहारी वो पहुंचे. While he was going, he had, मतलब जब वो स्टेशन पे उतरे तो देयर ही वॉज वेलकम बाय वन ऑफ हिज फ्रेंड. उनके फ्रेंड थे प्रोफेसर, अ स्कूल मतलब कि जो उनके साथ में उधर शांति निकेतन में थे. तो ही वॉज रिसीव्ड, ये भी आपके पेपर में बोर्ड में आया था, ही वॉज रिसीव्ड बाय हिज टीचर फ्रेंड. और गांधी जी कहते हैं कि एट दैट पीरियड, मतलब उस पीरियड में, टू रिसीव हिम ओपनली अलोंग विद अ थ्रॉन्ग ऑफ स्टूडेंट्स, उनके साथ में टीचर अकेले नहीं आए थे, ही वॉज देयर फॉर अलोंग विद सम फ्रेंड्स. तो वहां पर वेन ही हैड गॉन तो उनको ओपनली रिसीव किया था. वैसे ब्रिटिश जो है दे डिड नॉट लाइक गांधी जी, तो गांधी जी का इस तरीके से ओपनली रिसीव करना वॉज इट सेल्फ अ ग्रेट वर्क. ये पेपर में आया था व्हाई ही कॉल्स इट एज सच. देयर ही स्टेड विद हिज फ्रेंड प्रोफेसर कृपलानी एंड ट्राइड टू फाइंड आउट ऑल द डिटेल्स. उन्होंने वहां पर जो है ही ट्राइड टू फाइंड आउट ऑल द डिटेल्स कि सच में क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था. व्हाइल स्टेइंग ओवर देयर उन्होंने जो है ही सेंट अ वायर टू द ब्रिटिश अथॉरिटी कि वो यहाँ पर चंपारण में आए हैं इस प्रॉब्लम के लिए. एंड ही ऑल्सो कॉल्ड द लॉयर्स, उन्होंने जो है वहाँ के जो लोकल लॉयर्स हैं उनको भी बुलाया. द लॉयर्स जो है, अगेन अ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट, ये वाला पेपर में आया हुआ है. द लॉयर्स जो है दे एक्सप्लेन द केस, उन्होंने जो है गांधी जी को एक्सप्लेन किया अबाउट द केस एंड ऑल्सो द एग्जॉरबिटेंट फीस दे चार्ज्ड. वो जो इस मतलब कि केस को लड़ने के लिए जो फीस लेते थे, क्योंकि गांधी जी भी लॉयर थे तो उन्होंने बड़े खुशी खुशी बताया कि उनको कितना पैसा मिलता है इस मतलब कि केस से. गांधी जी चाइडेड द लॉयर्स, पेपर का क्वेश्चन. गांधी जी चाइडेड द लॉयर्स, चाइडेड मतलब उनको डांट लगाई. व्हाई? बिकॉज फर्स्ट गांधी जी को कहना था कि यू शुड नॉट चार्ज द मनी. सेकेंडली ही सेड दैट जो ऐसा केस है, ये जो केस है ना, दिस इज नॉट अबाउट मनी, दिस इज अबाउट फियर. This is about fear. And such case should not be taken to the court. क्योंकि court कचेरी से peasants और डर जाते हैं. So they have to first of all get rid of their fear. और अगर हम lawyers के use करके अगर हम उनको court कचेरी लेकर जाएंगे तो then the peasants would never come up openly. And he chided the lawyer for even taking the fee. And he decided to take the case himself. Now, the next unka jo step tha, wo ye tha ki he went to the British authority.
वो गए वहां से ब्रिटिश अथॉरिटी एंड ट्राई टू फाइंड आउट द फैक्ट्स फ्रॉम देयर साइड. ये तो अपने साइड से था, पहला जो उन्होंने कदम निकाला वो अपने साइड से था. एंड देयर ही आस्क फॉर द डिटेल्स. ब्रिटिश अथॉरिटी गए एंड ही आस्क फॉर द डिटेल्स. द ब्रिटिश अथॉरिटी रिफ्यूज टू गिव एनी डिटेल. जो अथॉरिटी थी उसने रिफ्यूज कर दिया टू गिव डिटेल्स एंड दे सेड यू आर एन आउटसाइडर. एंड गांधी जी सेड आई एम नॉट एन आउटसाइडर. ये भी पेपर में आया था. आई एम नॉट एन आउटसाइडर का मतलब क्या है? ही मीन टू से दैट ही बिलोंग टू द सेम सॉइल. ही वॉज नॉट एन आउटसाइडर. वो इंडियन थे. He mean to say he was an Indian, but British ने उनको कोई जो है नहीं दिया. Now गांधी जी जो है he took a room there. उन्होंने जो है वहां पे एक room rent किया and started finding the details himself. उन्होंने जो है वहां पे सारे details इकट्ठे करने के लिए वही कर दिया. Now what happened is he was told that in another village, दूसरे विलेज के अंदर a peasant is being mistreated. एक जो peasant है उसको जो है मारा पीटा जा रहा है. So गांधी जी decided to meet that peasant. गांधी जी उस peasant को meet करने के लिए वहां पे हाथी पर बैठकर गए. On his way, he was stopped by a British authority. And he was given a notice. याद रखना अभी तीन चीजें साथ में आएंगी. And again it is an important event and a question comes from this. He was stopped and he was served a notice. उनको एक नोटिस सर्व किया गया. उस नोटिस में लिखा था to leave चंपारण immediately. उनको बोला गया कि आप यहां से immediately चले जाओ. गांधी जी साइन द नोटिस. उन्होंने नोटिस को साइन किया एंड उसके बैक में पीछे ही रोट ही विल नॉट लीव चंपारण. उन्होंने उसके बैक में जो है लिखा ही विल नॉट लीव चंपारण. नाउ द नेक्स्ट डे ही वॉज समॉन विद द कोर्ट नोटिस. ये तो आपका एक जनरल नोटिस था, इसकी कोई ऐसी वैल्यू नहीं थी. बट जब कोर्ट नोटिस आया तो गांधी जी कुछ कर नहीं सकते थे, क्योंकि आप एज अ लॉयल सिटीजन यू आर नॉट सपोज टू वायलेट अगेंस्ट द कोर्ट. तो उनको जो है एक कोर्ट नोटिस मिला टू अपियर इन द कोर्ट. कोर्ट में अपियर करने के लिए उनको समॉन मिला. नाउ ही हैड टू गो. When he reached the court, he found the entire area was covered with number of peasants across Champaran and Motihari. Unko ye nahi pata tha ki who is Gandhi. Just they knew that some person was there jo ki unke liye ladne ke liye aaya tha. उन्हें नहीं पता गांधी जी के उसका नाम क्या है, साउथ अफ्रीका का क्या हिस्ट्री था या कुछ नहीं पता था. उनको सिर्फ इतना पता था कि देयर वॉज अ महात्मा हु वॉज देयर टू फाइट फॉर देम और वो उसको सपोर्ट करने के लिए वहां पहुंच गए बाय ऑल द मीन्स. कैसे भी आ सकते थे, सब आए हुए थे. लुकिंग एट द क्राउड द ब्रिटिश जो है इट वॉज स्केयर्ड. ब्रिटिश जो है वो डर गया. दे आस्क्ड गांधी जी टू रेगुलेट द क्राउड. उन्होंने जो है गांधी जी को हेल्प मांगी टू रेगुलेट द क्राउड. ये वाला जो क्वेश्चन है ये रिपीटेडली आपके पेपर में आया हुआ है. दिस वन उन्होंने गांधी जी को कहा कि आप थोड़ा सा क्राउड को कंट्रोल करो, क्योंकि उनको डर लग रहा था इट मे नॉट टर्न इनटू वायलेंस. गांधी जी सेड that
he would control but if the hitherto, hitherto, if the hitherto is challenged, then the Indians will not sit quietly. अगर उनके स्वाभिमान को आप चैलेंज करोगे तो इंडियंस जो है वो जवाब जरूर देंगे. इंडियंस विल नॉट बी क्वाइट. द ब्रिटिश वॉज बैफल्ड. आपके पेपर का जो क्वेश्चन है वो यही है. द ब्रिटिश वॉज बैफल्ड. पेपर में जो क्वेश्चन आया था वो यही था कि व्हाई वॉज द ब्रिटिश बैफल्ड. बैफल्ड मतलब पजल्ड थे कि भाई ये क्या बोल पड़े ये. बट एनी हाउ द क्राउड वॉज रेगुलेटेड. नाउ गांधी जी वॉज प्रेजेंट इन द कोर्ट. इन द कोर्ट रूम, कोर्ट रूम के अंदर जो है, व्हेन गांधी जी वॉज आस्क्ड व्हाई ही वॉज एंटरिंग इन टू दिस प्रॉब्लम अननेसेसरीली, ही सेड ही वॉज, ये भी आपका, He was a law-abiding citizen. वो जो है एक law-abiding citizen है जो कि अपने law, मतलब अपने जो law है उनको जानते हैं. But here, his conscience was with the upper court. उनका जो, उनकी जो अंतरात्मा थी वो इस court के लिए नहीं, it was with the upper court, यानी कि भगवान का जो court है जो ये कहता है कि यू शुड हेल्प द हेल्पलेस पीपल. तो उन्होंने कहा कि मैं यहां पर जो हूं किसी लॉ को, आई एम नॉट डायरेक्टिंग माई ड्यूटी, मैं अपनी ड्यूटी से गद्दारी नहीं कर रहा हूं. आई एम ऑल्सो अ लॉ अबाइडिंग सिटीजन लाइक एनी वन, बट द ओनली थिंग इज माई कंसाइंस, मेरी अंतरात्मा कहती है दैट रादर देन दिस कोर्ट, इंसानों के कोर्ट से ज्यादा भगवान के कोर्ट पर देखो जहां यू आर सपोज टू हेल्प द हेल्पलेस पीपल, एंड दैट इज वाई आई एम हेयर टू हेल्प दीज पीपल. नाउ गांधी जी को जो मैजिस्ट्रेट थे, ही आस्क्ड टू गिव बेल. उन्होंने कहा बेल देना है आपको 120 मिनट्स के लिए, तो उसके लिए यू हैव टू सबमिट द फी. आपको उसके लिए मतलब की फी सबमिट करना पड़ेगा. गांधी जी रिफ्यूज्ड. उन्होंने कहा आई एम नॉट गोइंग टू सबमिट एनी फी. एंड द मैजिस्ट्रेट लेट हिम 120 मिनट्स था, दो घंटे उन्होंने जो है उनको दो घंटे फ्री छोड़ा. मैजिस्ट्रेट अग्री कर गया और उन्होंने उसको, उनको दो घंटे के लिए जो है बिल्कुल फ्री छोड़ा. नाउ आफ्टर दिस कोर्ट का सेटलमेंट होना था, कोर्ट की अपनी पैरवी भी करनी थी. एक तरफ जो आपके लैंडलॉर्ड्स थे, दे वर ऑल वेहमेंट, उनको डर लग रहा था. ऑन द अदर हैंड ऑल द पीजेंट्स जो है दे हैड हेयर कम असेंबल्ड. दूसरी तरफ पीजेंट्स अपना डर छोड़कर आ गए थे. अब ये जो केस था इट वॉज कॉम्प्लिकेटेड. तो जो मैजिस्ट्रेट है उसने केस को एडजॉर्न किया. एडजॉर्न मतलब उसको आगे की तरफ सरका. गांधी जी प्लस ऑल द पीजेंट्स वर वेहमेंट. उनको बुरा लग रहा था, उनको था कि ये जो केस है इसको इमीडिएटली खत्म कर देना चाहिए. बट द मैजिस्ट्रेट हैड एडजॉर्न्ड. इस पीरियड में ऑल द लॉयर्स, जितने भी आपके लॉयर्स थे जो पहले कह रहे थे कि दे आर वर्किंग फॉर द मनी, दे ऑल मेट गांधी जी. And they all were ashamed. They all were ashamed. They said, if Gandhi goes to jail, अगर गांधी जी को जेल भेजा जाएगा, then they all will also go to jail. अगर गांधी जी को जेल भेजा जाएगा देन दे विल ऑल्सो अकम्पनी हिम. उनको वो भी साथ में जाएंगे. गांधी जी सेड
बैटल ऑफ चंपारण इज वन. वेन एंड व्हाई डिड गांधी अटर दीज इंस्पिरेशनल वर्ड्स? दिस इज द पेपर्स क्वेश्चन. द बैटल ऑफ चंपारण इज हाफ वन. हमने जो है इसको ऑलरेडी हम जीत चुके हैं. व्हेन डिड ही से दिस थिंग एंड व्हाई डिड ही से दिस थिंग? यही आपका क्वेश्चन है कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा. दिस इज बिकॉज गांधी जी का कहना था कि इफ द पीजेंट्स आर सपोर्टिंग एंड द लॉयर्स हु वर चार्जिंग मनी नाउ दे वर ऑल्सो कमिंग ओवर देयर. अगर पूरा सिविल, अगर सारे सिविलियंस मेरे साथ में हैं, तो अब मैं मतलब कि ब्रिटिश को आसानी से हरा सकता हूँ, बिकॉज दे वर हैविंग द एविडेंस एंड दे वर हैविंग द सपोर्ट बोथ. उनके पास एविडेंस भी था और उनके पास सपोर्ट भी था. लॉयर्स उनके लिए एक तरफ से सपोर्ट भी था. सो ही वॉज वेरी हैप्पी. नाउ गांधी जी मेड अ स्ट्रेटजी. गांधी जी ने जो है एक स्ट्रेटजी बनाया कि अगर वो मतलब कि जेल जाएंगे तो कैसे पेयर में सब लोग जो है मतलब कि उसमें जाएंगे. हाउ इन पेयर ऑल विल गो. बट ही वॉज नॉट अरेस्टेड. बट ही वॉज नॉट अरेस्टेड. उनको अरेस्ट किया ही नहीं गया. इवन दो उनको डर लग रहा था, पीपल सबको लग रहा था कि गांधी जी को शायद अरेस्ट कर लेंगे, बट उनको अरेस्ट नहीं किया गया. नाउ दिस केस जो है इट वॉज गिवन टू, द केस वॉज गिवन टू द लेफ्टिनेंट गवर्नर. लेफ्टिनेंट गवर्नर को जो है इस केस को दे दिया गया. लेफ्टिनेंट गवर्नर कॉल्ड गांधी जी. उन्होंने गांधी जी को बुलाया एंड ही हैड फोर प्रोट्रैक्टेड मीटिंग. उन्होंने गांधी जी को मिलाया एंड ही हैड फोर प्रोट्रैक्टेड मीटिंग. फोर प्रोट्रैक्टेड मीटिंग का मतलब होता है चार अलग अलग एंगल से मीटिंग हुई. फोर डिफरेंट एंगल्स मतलब हर पहलू को देखा गया. इट मींस ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ द केस वाज स्टडीड. मतलब ये पेपर में आया था. व्हाट डज इट मीन द लेफ्टिनेंट गवर्नर हैड फोर प्रोट्रैक्टेड मीटिंग. प्रोट्रैक्टर आपको पता है डी होता है, जिसमें आपके एंगल्स बने होते हैं. तो यहाँ कहने का मतलब है कि उन्होंने सारे एंगल्स को, व्हाट आर द पॉसिबिलिटी, सब कुछ देखा. अगेन इट वाज थॉट कि जो मतलब कि गांधी जी जो है ही माइट बी अरेस्टेड, बट अरेस्ट नहीं हुआ. इन फैक्ट अ कमीशन वाज सेट अप टू सी द रियल फैक्ट्स ऑफ दिस इवेंट, ऑफ दिस एपिसोड. एक कमीशन सेटअप किया गया टू लुक आफ्टर दिस एपिसोड. इस मतलब कि पूरे चंपारण का जो आपका इंडिगो वाला जो था, उसके लिए एक कमीशन सेटअप किया गया. इस कमीशन में गांधी जी वॉज द सोल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीजेंट्स. एक तरफ जो है सारे के सारे आपके ब्रिटिश ऑफिसर्स, देन आपके लैंडलॉर्ड्स सारे के सारे थे. एंड इस तरफ आपके जो है द मतलब गांधी जी जो थे, जितने आपके लाखों पीजेंट से उनके सोल रिप्रेजेंटेटिव गांधी जी थे. वहाँ पोलिस, देन आपके लैंडलॉर्ड सारे थे. एंड द लैंडलॉर्ड्स वर वेहेमेंटली, वेहेमेंट का मतलब होता जिद, एडमेंट. दे वर protesting because they did not want the case to be opened. But over a period of 6 to 7 months, पूरे के पूरे all the facts were studied. सारे facts को जो है मतलब कि देखा गया. And it was found that the landlords were at mistake. गलती landlords की थी. एक तरफ गांधी जी, दूसरे तरफ ब्रिटिश ऑफिसर्स, पोलिस, लैंडलॉर्ड सारे थे. एंड अल्टीमेटली इट वॉज फाउंड दैट द लैंडलॉर्ड्स वर रॉन्ग. अब आई बारी सेटलमेंट की. अब जो हमारा नेक्स्ट था वो था कि सेटलमेंट क्या किया जाए.
which is again a question of your boards. Gandhi ji had asked for 50% of the money jo peasants ne jama kiya tha, but negotiation tha, bargaining thi, to jo landlords the unhone offer kiya 25%. The landlords offered 25%, and Gandhi ji immediately agreed anonymously. आपके पेपर में आता है ये क्वेश्चन और आपके बुक में भी एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है. गांधी जी अग्रीड एनोनिमसली का मतलब होता है उन्होंने कुछ भी नहीं पूछा एंड ही जस्ट अग्रीड. बिना कुछ झिझके, बिना कुछ बोले ही अग्रीड. व्हाई? आपके क्वेश्चन है व्हाई डिड गांधी अग्री टू 25% of the refund of the settlement. ये आपके दो reasons हैं, and this is one of the repeated question in this chapter. अभी तक मैंने जितने करवाए सारे repeated हैं. Why did he agree? First, he said, उन्होंने कहा that money is not the matter. पैसा जो है वो यहाँ पर मैटर नहीं करता है. द पीजेंट्स हैव लर्नड, जो पीजेंट्स हैं उन्होंने ये चीज सीख ली है दैट दे ऑल्सो हैव राइट्स एंड नाउ दे आर फियरलेस. दे हैव लर्नड टू बी फियरलेस एंड सेल्फ रिलायंट. जो पीजेंट्स हैं उनको खुद पर भरोसा आ गया है और वो जो है दे आर ऑल्सो नाउ बिकम फियरलेस. सेकेंडली, चाहे 25% था बट द ब्रिटिश हैड टू पार्ट अवे विद देयर प्राइड. उनको उनकी बेइज्जती तो हो गई ना, चाहे 25% था, हार तो उनकी हुई ना. अब पैसा 1 रुपए था या लाख रुपए था, हारे तो वो केस को. सो दैट इज व्हाई ही सेड मनी इज नॉट द मैटर. The matter is fearlessness and the British had to part away with their life. और अब उनको समझ आएगा कि इंडियंस को परेशान करने से पहले हमें सोचना चाहिए. ये दोनों आपके जो है आंसर्स हैं टू दैट आंसर है टू दैट क्वेश्चन दैट द ब्रिटिश हैड टू पार्ट अवे विद देयर प्राइड. और इसीलिए उनको लगा कि इट इज बेटर दैट वी टेक द कॉम्पनसेशन ऑफ 25%. और इस तरीके से ये जो प्रॉब्लम थी ऑफ इंडिगो इट वॉज फिनिश्ड. सो वी कुड सी दैट गांधी जी डिड नॉट जस्ट अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम. He went to the root of the problem. कहाँ क्या problem थी? उन्होंने देखा कि the lawyers were not supporting, and the उसका नाम क्या है? Moreover, जो British थे, उनको ये पता था कि ये जो आपके peasants हैं, they are illiterates, and they don't have any support, और इसीलिए they were being suppressed. तो गांधी जी ने उनको उनके डर से निकाला. Now, one of the question which I said. It came for 10 mark. Gandhi ji was not a person, aapke paper book mein sabse pehle aage diya hua hai on the right side. He was not a man who would go to the political solution of a problem. Unki aadat nahi thi ki wo ek political solution denge. He would go to the social and economic cause of such problems. वो जो है ऐसे problems के क्या social मतलब कि strata है, क्यों लोग ऐसा कर रहे हैं, उनकी क्या मजबूरी है, वो चीज को समझते थे. And this is a question which came for 10 marks. And this is a question which comes in the long one. ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है दैट गांधी जी वॉज नॉट अ पर्सन हु लुक्ड ओनली इनटू द पॉलिटिकल सॉल्यूशन ऑफ अ प्रॉब्लम.
तो क्या किया उन्होंने ऐसा? तो फर्स्ट ऑफ ऑल ही वेंट टू चंपारण एंड ही फाउंड दैट द पीपल वर लिविंग इन एक्सट्रीम पॉवर्टी. वो लोग जो है पीजेंट्स जो है दे लिव्ड इन एक्सट्रीम पॉवर्टी. वो लोग तो हद से ज्यादा गरीबी में रहते हैं. उनके पास तो दो वक्त की रोटी या फिर खाना नहीं था. दे वर लिविंग इन अ फिल्दी एंड अनहाइजेनिक एनवायरनमेंट. वो लोग जिस एनवायरनमेंट में रह रहे थे वो काफी अनहाइजेनिक था एंड इट वॉज वेरी फिल्दी. सो ही उनको समझ आया कि वो इतने गरीब हैं एंड इतने सोशली डिप्राइव्ड हैं कि उन्हें क्या पता कि क्या राइट्स होते हैं. सो व्हाट ही डिड वाज ही फर्स्ट ऑफ ऑल कॉल्ड हिज वाइफ. उन्होंने अपनी वाइफ को बुलाया, अपने बेटे को बुलाया, सबसे छोटे वाला जो बेटा था उसको बुलाया एंड देन ही आल्सो कॉल्ड हिज प्यूपल. उनके एक शिष्य थे उनको बुलाया एंड ऑल्सो डॉक्टर. नाउ ही फाउंड दैट जो वहां पे मेडिसिन डॉक्टर्स थे देवर हैविंग ओनली 3 मेडिसिन. उनके पास सिर्फ 3 मेडिसिन होते थे. वन वॉज क्विनाइन जो कि मलेरिया में दिया जाता है. दूसरा वॉज अ सल्फर ऑइंटमेंट जो कि आपके ब्लिस्टर्स होते हैं यानी कि फोड़ा फुंसी होता है तो वो. एंड तीसरा था कैस्टर ऑयल. कैस्टर ऑयल इज एक्चुअली यूज इन योर आपके व्हीकल्स में यूज होते हैं, काजल बनाने में यूज होते हैं एंड पेट को साफ करने के लिए हम यूज करते हैं. तो द डॉक्टर्स हैड ओनली दीज 3 मेडिसिन और वो इसी 3 मेडिसिन से जो है ट्रीट करते थे. इफ एनी वन हैड फीवर quinine was given along with the sulfur with the castor ointment and if anyone was having the blisters to sulfur ointment and castor oil diya jata tha. kisi ka pet kharab tha to castor oil diya jata tha. so this was a way the doctor treated. ab gandhi ji what he did is he contacted the authority and asked jo zone tha wahan par he asked to open schools and health centers in 6 districts. उन्होंने जो है स्कूल और प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स जो है वो खुलवाए वहां पर सो दैट द पीपल आर गेटिंग द बेसिक हेल्थ सर्विसेज एंड द स्टूडेंट द चिल्ड्रन आर गोइंग टू द स्कूल्स. मिसेस गांधी जो थी उनकी जो वाइफ थी शी वुड हरसेल्फ गिव द लेसन्स ऑफ हाइजीन टू द वुमेन लिविंग देयर. वहां की जो विमेन थी दे टोल्ड उनकी वाइफ को बताया कि उनके पास सिर्फ एक ही कपड़ा था. मतलब जो औरतें वहां रहती हैं दे हैड ओनली वन. दे डिड नॉट हैव एनी अलमीरा. दे डिड नॉट हैव एनी बॉक्स. और जो कपड़ा वो पहनते हैं वही उनके पास था. वो नहाते नहीं थे. तो मिसेस गांधी जो है उन्होंने उनको हाइजीन और क्लीनलीनेस के मतलब की लेसन्स दिए. And in this manner, Gandhi ji, his wife, his youngest son, इन सब ने मिलकर वहां का जो social deprivation था, जो economic deprivation था, उसको भी मतलब कि पूरा करने की कोशिश की. ये आपका 10 mark का question था. It may come as a long question. It comes as a long question. And later on, Gandhi ji वहां पर रुके थे for 1 year. Around 1 year he was there in Champaran. So जब वो वापस चले गए थे ना तो वहां के जो लोग होते थे दे यूज टू राइट लेटर्स टू गांधी जी. मतलब वो इतने क्लोज हो गए थे. द पीपल हैड बिकम क्लोज टू गांधी जी. तो वो लोग जो है लेटर लिखते थे दैट मतलब बड़ा ही वियर्ड लेटर होता था. वहां पर दे डिड नॉट हैव एनी टॉयलेट्स. टॉयलेट ट्रेंचेस वहां पे नहीं थे. वो लोग गड्ढा खोदते थे और उसी में टॉयलेट करते थे. सो दे वुड राइट टू लेटर कि गड्ढा जो है वो भर गया है अब हम क्या करें. एंड गांधी जी उनको लिखते थे उस गड्ढे को बंद करके दूसरा गड्ढा खोल दो. एंड दिस वे चंपारण एपिसोड बिकेम द टर्निंग पॉइंट इन गांधीज लाइफ. द एपिसोड ऑफ चंपारण बिकेम द टर्निंग पॉइंट इन गांधीज लाइफ. और ये आपका अगेन इज अ लॉन्ग क्वेश्चन.
सबसे नीचे लिखा हुआ है ये वाला जो सेंटेंस है, गांधी जी के लाइफ में ये जो मतलब कि था, ये एक टर्निंग पॉइंट था, बिकॉज ही लर्नड द प्रॉब्लम्स दैट पीपल फेस्ड. ही लर्नड व्हाई इंडिया वाज नॉट एबल टू गेट फ्रीडम. जब वो अपनी प्रॉब्लम से नहीं आएंगे तो वो इंडिया के फ्रीडम के बारे में क्या कैसे करेंगे. दे वर फियर्ड, दे वर स्केयर्ड, एंड दिस हेल्प देम टू थिंक अबाउट द प्रॉब्लम्स. नेक्स्ट ये एपिसोड उनका खत्म हो गया. ही वॉज देयर अगेन बैक टू हिज वर्क. तो उनके एक फ्रेंड थे एंड्रयू, गांधी जी के एक फ्रेंड थे जिनका नाम था एंड्रयू. ही वॉज देयर, वो फिजी आइलैंड जाने वाले थे, तो वो वहां पर गांधी जी से मिलने आए थे, टू मीट गांधी जी. तो जब वो गांधी जी से मिलने आए तो बहुत सारे लोगों ने उनको एडवाइस किया, पीपल एडवाइस व्हाई नॉट टू टेक हेल्प ऑफ एंड्रयू, चार्ल्स एंड्रयू, उनका पूरा नाम है चार्ल्स एंड्रयू. पीपल एडवाइस गांधी जी टू टेक हेल्प विद, उनको लगा कि भाई वो ब्रिटिश है, वो इंग्लिश है, तो वो मतलब कि प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा. बट गांधी जी रिफ्यूज्ड. टू मार्कर क्वेश्चन है. गांधी जी रिफ्यूज टू टेक हेल्प फ्रॉम एंड्रयू. ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, व्हाई डिड ही रिफ्यूज. गांधी जी सेड दैट आई डू नॉट वॉन्ट अ प्रॉप, मतलब मैं किसी के सहारे से इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करना चाहता. आई डोंट वॉन्ट द सपोर्ट ऑफ एन इंग्लिश पर्सन टू सॉल्व. वो मेरा दोस्त है, दैट इज समथिंग डिफरेंट, बट आई डू नॉट वॉन्ट टू टेक द सपोर्ट ऑफ एन इंग्लिश. आई वॉन्ट द इंडियंस टू बी सेल्फ रिलायंट. मैं चाहता हूं दैट द इंडियंस शुड बी सेल्फ रिलायंट. उनको जो है अपने ऊपर भरोसा आना चाहिए, नॉट ऑन द प्रॉप ऑफ एन इंग्लिश. उनको दूसरों के सहारे से नहीं, उनको अपने सहारे से चलना आना चाहिए. एंड दैट इज व्हाई ही डिड नॉट टेक द हेल्प ऑफ चार्ल्स एंड्रयूज. ये पेपर में आया था आपके. एंड दिस वे सिविल डिसओबीडियंस ट्रायम्फ इन द हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया फॉर द फर्स्ट टाइम. दिस इज ऑल्सो अगेन एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. मीन्स सिविल डिसोबीडियंस हम किसको कहते हैं? सिविल डिसोबीडियंस का मतलब होता है when the civilians like Rajendra Prasad, the lawyers, the teachers, everyone was in support of Gandhi ji. The peasants who were ordinary citizens, उन्होंने भी जो है गांधी जी का सपोर्ट किया. एंड इन दिस मैनर दे वर disobedient. उन्होंने मना कर दिया टू एक्सेप्ट एनी ऑपरेशन बाय द ब्रिटिश. ब्रिटिश ने उनको जितना भी दबाने की कोशिश की, दे डिड नॉट. एंड दिस मैनर सिविल डिसोबीडियंस जो है, यानी कि जब उन्होंने ना माना, व्हेन दे डिड नॉट ओबे टू द ऑपरेसिव मेजर्स ऑफ ब्रिटिश, इट ट्रायम्फ्ड और इंडियंस की जीत हुई. एंड दिस वे वी कैन से दैट द ऑर्डिनरी सिटीजन्स, हमारे जो ऑर्डिनरी सिटीजन्स हैं, ये आपके बुक का ही क्वेश्चन है, पीछे आप नीचे देखना लिखा हुआ है, टू गेव देयर कॉन्ट्रीब्यूशन इन द इंडियन फ्रीडम. दे टू गेव देयर कॉन्ट्रीब्यूशन इन द इंडियन फ्रीडम, इन द फ्रीडम ऑफ अवर कंट्री. तो कैसे दिया था? दे डिड नॉट फाइट, दे डिड नॉट ज्वाइन एनी मूवमेंट. बट जब गांधी जी ने ऐसे छोटे छोटे कदम उठाए थे तो दे केम अप, वो लोग आगे आए और उन्होंने गांधी जी को सपोर्ट किया. एंड इन दिस मैनर अ लीडर लाइक गांधी जी को टेक अप द मैटर एट द रूट लेवल.
उनकी तो प्रॉब्लम सॉल्व हुई हुई, साथ में इट ऑल्सो हेल्प द सिविल डिसोबीडियंस टू ट्रायम्फ इन इंडियन हिस्ट्री. सो दिस इज ऑल द चैप्टर व्हाट वी कॉल एज इंडिगो. इसमें आपको जो है, मैं ऑलरेडी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बता चुकी हूँ, उसके साथ एक क्वेश्चन आता है, हाउ कैन यू कॉल गांधी जी एज एन इंटेलिजेंट परसेप्टिव लीडरशिप एंड अ सेल्फ रिलायंट पर्सन. तो ये भी आपके आता है. बाकी जो क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट है, यानी कि पहले राजकुमार शुक्ला जी आए, फिर गांधी जी वहाँ पर गए, फिर उन्होंने जो है ब्रिटिश अथॉरिटी को बोला, फिर वो वहाँ पर रुक गए, उसके बाद वहाँ पर जो है व्हाट हैपेंड, देन ही वॉज सर्वड अ नोटिस, देन ही वॉज सर्वड अ समॉन, देन द ब्रिटिश सॉरी द लॉयर्स ऑल्सो सपोर्टेड गांधी जी, देन द केस वेंट टू द लेफ्टिनेंट गवर्नर, देन द कमीशन वॉज सेट अप, देन द कमीशन वर्कड ऑन द प्रॉब्लम्स, देन द सेटलमेंट, द कॉम्पनसेशन वॉज देयर. द कॉम्पनसेशन वॉज एन आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट, इट वॉज नॉट इन द कोर्ट, इट वॉज एन आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट इन विच 25% वॉज अग्रीड बाय गांधी जी. ये तो सारे क्रोनोलॉजी थे इवेंट्स के. देन गांधी जी वॉज ऑल्सो अ पर्सन हु डिड नॉट बिलीव इन ओनली द पॉलिटिकल सोल्यूशंस ऑफ अ प्रॉब्लम, ही वॉन्टेड टू गो थ्रू द सोशल एंड इकोनॉमिक कॉज ऑफ सच प्रॉब्लम्स. So he went to Champaran, found the peasants living in poverty, found them living in unhygienic environment. So he tried to even वो problem को भी solve करने की उन्होंने कोशिश की. वहाँ पर उन्होंने schools and health centers खुलवाए, उनको personally guide किया, and thus he tried to improve the situation of Champaran. So that's all in this chapter, what we call as indigo.